दोस्तों हम मेरे पास पहुंच चुका है, ये आप देख रहे हैं कैमरा लाइव करने के लिए HDMI केबल। दोस्तों आज हम लोग इसको अनबॉक्सिंग करेंगे। तो दोस्तों अब चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर दें, एक लाइक भी। तो दोस्तों चलिए हम जल्दी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हम लोग सबसे पहले इसकी इस सील को फाड़ते हैं, ठीक है। दोस्तों अब देख सबसे पहले हम इस सील को फाड़ते हैं। चेक कर सकते हैं अंदर और एक कवर हम लोगों को मिला, ठीक है। एक कवर को फाड़ते हैं यहाँ से। देख लो एक हमें केबल मिला जो कैमरा से वीडियो लाइव करने के लिए, जैसे कि यूट्यूब फेसबुक पर लाइव कर सकते हैं, ठीक है। खोलते हैं, अब देख रहे कितना लंबा है। देख रहे दोस्तों ये हम लोग को 2 केबल मिला, इतना लंबा है, ठीक है। देख रहे आगे के वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि कैसे इस केबल से हम लाइव करेंगे, ठीक है। थैंक यू दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही।